अस्सलामुअलैकुम। आज हम क्रिस्पी चिप्स बना रहे हैं बच्चों के लिए, जो कि झटपट तैयार हो जाती है। वेरी क्विक, 1 मिनट में मज़ेदार और क्रिस्पी चिप्स तैयार हो जाएगी। चिप्स बनाने के लिए हमें सिर्फ 2 चीज़ों की ज़रूरत है, पार्चमेंट पेपर और डेलेक्स अमेरिकन चीज़। गार्निश के लिए पेपरिका पाउडर। सबसे पहले हमने चीज़ का एक स्लाइस लेना है और उसके 16 पीस करने हैं। बिल्कुल दरमियान में से एक कट लगा लें। फिर इस साइड से दरमियान में एक कट लगा लें। फिर इसके दरमियान में से एक कट आएगा और इसी तरह इस साइड से भी एक कट आएगा। इसके हमने 16 पीस कर लिए। अब हमने चीज़ को पार्चमेंट पेपर के ऊपर थोड़े थोड़े फासले के ऊपर रखना है ताकि ये आपस में जुड़े ना। अब हम इनको माइक्रोवेव में रखते हैं 65 सेकंड के लिए। हमने शीट को माइक्रोवेव में रख दिया है। बिल्कुल फ्लैट रहे, कोई भी प्लेट रखने की ज़रूरत नहीं है। अब हम इसको 65 सेकंड के लिए चला देंगे। हमारी मज़ेदार और क्रिस्पी चिप्स तैयार है। 65 सेकंड के लिए हमने माइक्रोवेव में रखा। अब हमने इसको निकाल लिया। ये देखिए, बिल्कुल क्रिस्पी और मज़ेदार है। हम आपको तोड़कर दिखाते हैं, बहुत ही मज़ेदार। अब हमने इसको स्पाइसी करने के लिए पेपरिका पाउडर डाल देना है, जितना भी आप लाइक करें। उससे ये कि बहुत चटपटी और मज़ेदार चिप्स तैयार हो जाती है। खाने में बहुत ही लजीज है। आपके बच्चे खाकर खुश हो जाएंगे। हम आपको खाकर दिखाते हैं। बहुत क्रिस्पी, मज़ेदार, डिलीशियस। आप भी बनाइए, खुद भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। अल्लाह हाफिज।